हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ब्लोअर कूलर रिपेयर करना सिखाऊंगा। देखिए फ्रेंड्स, ये फुली ऑटोमेटिक ब्लोअर कूलर है। तो फ्रेंड्स, इसमें देखिए पीछे इसके जाली नहीं जो लगा है, ये हनी पैड है। ये फ्रेंड्स काफ़ी मजबूत क्वालिटी का होता है और अच्छा टिकता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ब्लोअर, इसका ब्लोअर पत्ती और इसके अंदर मोटर लगा हुआ है फ्रेंड्स, 110 का मोटर लगा है। अब इसको हम इसको हम बोर्ड में लगा रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रनिंग कंडीशन में बिल्कुल नहीं है। फ्रेंड्स, इसका आगे का वीडियो देखिए। थैंक यू।